जब ना आपका मन ना करे कुछ भी खाना बनाने का तो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है फ्राइड राइस। यहाँ पे मैंने चावल ले लिया और चने दोनों को अच्छी तरह से वॉश करके नमक डाल के बॉईल करने के लिए रख दिया। 2-3 सीटियाँ हो जाएंगी एंड उसको चावल को निकाल देना है, ठंडा हो जाएगा और एक साइड चढ़ा देनी है कढ़ाई। कढ़ाई में राई जीरा तेल डालकर और कड़ी पत्ता और हरी मिर्च और प्याज डालकर अच्छी तरह से सौटे कर देना है एंड उसके बाद डायरेक्टली आपको चावल को डाल देना है एंड उसमें थोड़ा सा नमक डालना है क्योंकि बॉईल करते हुए हम डाले थे। एंड यहाँ पे रेडी हो गया और हरी धनिया डालकर इसे सर्व करना है।